कहीं आपकी राशि तुला तो नहीं, क्योंकि तुला राशि वाले पुरुष संज्ञक, चर स्वभाव और वायु तत्व वाली राशि है। इसलिए आपका नेचर बैलेंस, चार्मिंग और बहुत अंडरस्टैंडिंग होता है। आप पीस, ब्यूटी और हार्मनी के लिए जीते हैं। आपकी स्माइल लोगों को अट्रैक्टिव लगती है और आपकी बातों में ऐसी स्वीटनेस होती है कि लोग सुनते ही रह जाते हैं। आप रिश्तों में फेयरनेस चाहते हैं। लोग आपको इंडिसिव कहते हैं, लेकिन सच ये है कि आप किसी को हर्ट नहीं करना चाहते। अगर ये बातें आपके पर्सनैलिटी पर सूट हो रही है तो कमेंट में अपना नाम लिखना ना भूलें। हर हर महादेव।